फरवरी माह में हमारा तबीयत खराब होने के बाद लंग्स में इन्फेक्शन हो गया। इसके बाद हमने सोचने लगा कि भाई कौन सी दवा चलाया जाए, तो डेजय के सारे दवा चले, लेकिन सबसे बेहतर हमको काम किया जो एससीएल का कफ सिरप है, वो सबसे बेहतर काम किया। क्योंकि खांसी के ड्यूरेशन में एक दो बार ब्लड स्पॉट भी आ गया था, जिससे मैं डर गया था। लेकिन इसको चेकअप कराने के बाद निकला कि लंग्स में इन्फेक्शन है, तो मैंने इस सिरप को कम से कम 4-5 इस्तेमाल किया। इसके बाद हमारा रोग बिल्कुल कंट्रोल में है और अभी भी खांसी कभी नहीं आता है। तो इसलिए जितना भी क्रोनिक खांसी है उसके लिए हम डॉक्टर भी हैं, तो सजेस्ट करते हैं कि इस एससीएल कफ सिरप को ज़रूर इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि ये अस्थमा में भी काम कर रहा है, थायराइड में भी काम कर रहा है, इसलिए इसका अनेकों काम है। और फीवर में सर, फीवर में जी शुगर कंट्रोल में है। मीठा तो बहुत है, लेकिन एंटी इसका एक्शन है, इसमें उतना शुगर बढ़ाता ही नहीं है। और इसका डायरेक्शन यही है कि थोड़ा गुनगुना पानी में 1 चम्मच 2 चम्मच ले करके 3 बार लीजिए, और ये बहुत ही अच्छा काम करता है। तो हमने यही आकर के इस सेंटर पर देखा है और अनुभव किया है कि जो लोग कह देते हैं कि अब पेशेंट को ले जाइए घर और सेवा सहाय कीजिए, उसमें हमारा ये जो डेजय वाला जो दवा है, इसको हमने चुना और इसमें से बहुत सारे दवा रोगियों को दे रहे हैं और खुद हम भी इस्तेमाल कर रहे हैं। बस इतना ही हम बताना चाहें।